ये छोटी सी चिड़िया घर में आना चाहती है लेकिन आ नहीं पा रही है और अपना इमेज जो है बाहर के शीशे से देख रही है, तो उसे लग रहा है कि मेरे जैसी चिड़िया यहाँ पे कैसे आ गई। दोस्तों ये बहुत अद्भुत नज़ारा है। छोटी सी चिड़िया है, कंफ्यूज है, लेकिन फिर भी देखिए कैसे ये उड़ने की प्रयास में है और ये उड़ती भी है, बहुत अच्छा से उड़ भी जाएगी। आप देखते रहिए, वीडियो पे बने रहिए और लास्ट तक देखिए कैसे ये उड़ जाती है।